हेलो दोस्तों, राजदीप इलेक्ट्रॉनिक पर फिर से आपका एक बार स्वागत है। दोस्तों, मेरे पास 32 इंच की एक ग्राउंड की एलईडी टीवी आया हुआ है। नो साउंड फॉल्ट है, इसका कोई साउंड नहीं है इसमें। दोस्तों, व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन करने के लिए आप मुझसे कॉल कर सकते हैं दोस्तों। ओके दोस्तों, इसमें सर्किट कैसे लगाती है देखिए। ये मेरे पास एक सर्किट है 15+15 वाट का है। CA3110 का ये सर्किट है। इसमें क्या है, आप 2 स्पीकर भी चला सकते हैं। इसमें क्या है, 2 ऑडियो के कनेक्शन देना पड़ेगा और एक ग्राउंड, एक VCC और दो दो एक एक पेयर आपका स्पीकर के लिए जाएगा दोस्तों। ठीक है, छोटा सा वीडियो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें चैनल को आगे से आगे। हेलो दोस्तों, एक जानकारी, क्योंकि दोस्तों हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप खुला हुआ है दोस्तों, फ्री सपोर्ट है, इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप मुझसे कॉल कर सकते हैं, कॉल कर कर बोल सकते हैं सर मुझे ऐड होना है, तो हम आपको ऐड करा देंगे। कोई मतलब ये नहीं है दोस्तों, इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, आगे से आगे शेयर करें और सभी दोस्तों को आमंत्रित करें दोस्तों। ठीक है, ओके दोस्तों, बाय।